session. We are starting with the question number 15 of foreign exchange transactions. Now, this is a comprehensive sum where there is import and export of goods. But over here, यहाँ पे हम लोग journal नहीं करने वाले like the previous sums. यहाँ पे आपको सिर्फ एक FEF account बनाने को पूछा है. But for that, we first need to prepare the timeline. So, question पढ़ते हैं पहले तो. From the following details of foreign currency transaction of Messrs. FEMA for the year ended 31st March 2013, prepare foreign exchange fluctuation account for the year 1st April 12 to 31st March 13. So only 12-13 का अकाउंट बनाना है. So if there are any transaction after 31st March 13, like 13-14 year के कोई transaction है, तो वो transaction का अकाउंट नहीं पूछा है. Only 12-13 का FEF अकाउंट पूछा है. They have given you many transactions for import and many transactions for export. और सबके rates वगैरह साथ में दे दिए. But guys अभी देखो हम लोग ने जो question 9, question 11 discuss किया था, वहाँ पे कैसे हुआ था? कि वो लोग ने एक्सचेंज रेट एकदम लास्ट में दिया था विद द डेट्स. डेट दिया था, एक्सचेंज रेट दिया था, डेट दिया था, एक्सचेंज रेट दिया था. तो दैट वाज वेरी इजी. हम लोग ने क्या किया था, जो मेरा टाइमलाइन है वहाँ पे पहले सारे डेट्स लिख दिए थे, फिर ट्रांजैक्शन पढ़ा और जो डेट का जो ट्रांजैक्शन है वो हम लोग ने वहाँ पर डाल दिया था. बट ओवर ईयर आपको पर्टिकुलरली डेट्स का कोई एक साथ समरी नहीं दिया हुआ है. So you will have to see the question and accordingly आपको dates plot करते जाना पड़ेगा. Okay, so we'll start with the import particulars. So first देखो import particulars में क्या क्या दिया हुआ है. On 15th of April 12, goods worth ₹5,000 purchased from Sea of China. So यहाँ पर मैं first date डाल रही हूँ 15th of April 12. हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, we are importing, purchase किया है, तो purchase हो रहा है $5,000 goods का. So purchase $5,000 and this is from Sea of China. The rate of exchange of $1 is 48.6. So is din aapka exchange rate hai ₹48.60. Next, payment is made on 30th May 2012 when the exchange rate is $1 ₹48.9. So 30th May 12 ka payment hoga. I'm leaving some space agar April ka kuch transaction aaya to, या फिर मई का आगे का कोई ट्रांजेक्शन आता है तो. सो 30th मई 2012 हम लोग ये परचेज का पेमेंट कर रहे हैं पूरा $5,000. आपको पार्ट पेमेंट के बारे में नहीं बताया है, सो वी अज्यूम के पूरा पेमेंट हो गया टू सी ऑफ चाइना. एंड द पेमेंट रेट इज 48.90. सो एक्सचेंज रेट इज 48.90. नेक्स्ट, On 12th of June 2012, advance amount of $1,000 paid to F of France. So 12th June, so यहाँ पे और एक date डाल रही हूँ 12th June 2012. What we are doing? We are making an advance payment to F of France $1,000. So advance payment हो रहा है $1,000 to F of France. The rate of exchange is 48.5, $1 is 48.5, so this is ₹48.50. Next, on 20th June 2012, goods are imported worth of 10,000 from F of France. So 20th June ko hum log isko import kar rahe hai. So 20th June 12, we have imported $10,000. सो यहाँ पे इम्पोर्ट हुआ तो इम्पोर्ट लिखो या परचेज लिखो इज ओके. $10,000 का ये एडवांस $1,000 था एफ ऑफ फ्रांस एंड द रेट ऑन द सेम डेट इज 48, रुपीज 48. नेक्स्ट, ऑन 30th जून पेमेंट मेड टू एफ ऑफ फ्रांस $9,000. तो 30th जून को वापस आपका पेमेंट हो रहा है 30th जून 12, पेमेंट बचा हुआ $9,000 का पेमेंट कर रहे हो वो लोग. 10 में से $1,000 ऑलरेडी एडवांस था तो $9,000 का आप पेमेंट कर रहे हो टू एफ ऑफ फ्रांस एंड द रेट ऑन द सेम डेट इज 47.90. सो यहाँ पे रेट हो जाएगा ₹47.90. नेक्स्ट, ऑन 10th ऑफ जुलाई 2012 मशीनरी परचेज फ्रॉम जी ऑफ जर्मनी $50,000. सो अभी 10 जुलाई का मैं नीचे डाल रही हूँ 10th जुलाई 2012 मशीनरी परचेज हुआ है
for $50,000 and this is purchased from G of Germany. So, G of Germany and the rate of exchange on this date is 46, $1 is 46.8, so rupees 46.80. On 28th July 2012, payment made to G of Germany $50,000. So, 10 July ko kharida hai, iska payment ho raha hai, 28th July 2012, payment, pura $50,000 ka payment kar rahe ho to G of Germany and the rate is rupees. On that day, payment ka rate ho hai 47.20. Next. On 28-1-2013, goods purchased from K of Korea $15,000. So guys, July ke baad import seedha January 2013 mein ho raha hai. I am leaving some space. Agar July ke baad December tak koi koi transactions aa rahe to uske liye thoda sa jagah chhod do. Guys, working note hai, aapko pehle se dates pata nahi hai. So we are leaving some space and niche mein direct January ka kar rahi hu. 28-1-2013 को वापस परचेज हो रहा है, ये सारे परचेज के ट्रांजैक्शन थे. तो परचेज पेमेंट एडवांस पेमेंट इंपोर्ट पेमेंट मशीनरी परचेज पेमेंट एंड अगेन 28 जनवरी को ये परचेज हुआ $15,000 का फ्रॉम के ऑफ कोरिया. सो $15,000 दिस इज फ्रॉम के ऑफ कोरिया एंड ऑन दैट डे एक्सचेंज रेट वाज 47.30. So this is rupees 47.30. On 20th April 2013, payment made to K of Korea $15,000. So 20th April ko payment ja raha hai. So thoda sa piche dal dete hai. 20th April 13, I am making the payment of $15,000 to K of Korea. 15,000 ka pura and the rate is 47.8. So yahan pe rupees 47.80. So we are done with all the import transactions. Char transactions the. So wo char transactions hum log ne import ke dal diye. Now going with the export transaction. On 28 May 2012, exported goods to C of Canada worth $1,20,000. 28 May, matlab iske pehle aa jayega. So yahan pe 28 May 2012, we are exporting goods. Goods are exported worth $1,20,000 and this is exported to C of Canada, guys. So we have two persons named as C, but one is C of China and export wala is C of Canada. Okay, next. Okay, us din ka rate is 47.35, so it is rupees 47.35. next, 28 June payment received from C of Canada 40,000. 28 June, so 28 June ko payment aa raha hai. Guys, abhi dekho kya ho raha hai, 20 June aur 30 June ke beech mein maine jagah nahi choda hai. So yahan pe main likh rahi hu 28 June and isko arrow dal ke fir yahan pe likh do. Agar aapke paas bhi similarly jagah nahi hai to aise kar lena adjust thoda. 28 June 2012, ye export ka receipt aayega. To receipt aaya, कितना रिसीव्ड आ रहा है, $40,000 एट 47.6. सो $40,000 एंड दिस इज रुपीज 47.6 एंड ये पार्टी का नाम क्या था, सी ऑफ कैनेडा. नेक्स्ट 28 अगस्त 2012, तो ये जुलाई के बाद आपका 28 अगस्त आ जाएगा. उस दिन वापस पेमेंट रिसीव्ड है. गाइस, गलती से पेमेंट मत लिख देना क्योंकि ये एक्सपोर्ट है तो सामने आपको पैसा मिल रहा है. तो पेमेंट रिसीव्ड इज 80,000. सो 28 अगस्त 2012, अगेन रिसीव्ड बैलेंस $80,000. तो देखो 140 का ये 40 और 80 आ गया फ्रॉम सी ऑफ कैनेडा एंड द रेट ऑन द सेम डेट इज 47. सो दिस इज रुपीज 47.00. Next, on 1st October 2012, advance received from J of Japan 10,000. So 1st October
अगर थोड़ा सितंबर का कुछ है, जनरली दिख तो नहीं रहा है, सो वी स्टिल विल लीव सम स्पेस. अगर सितंबर का कुछ आ रहा है तो 1st October 12th एडवांस, ये एडवांस पेमेंट था, ये एडवांस रिसीप्ट है. एडवांस रिसीव ऑफ $10,000 फ्रॉम जे ऑफ जापान, जे ऑफ जापान एंड द एक्सचेंज रेट विन ₹46. नेक्स्ट, ऑन 15th of October 12th एक्सपोर्टेड गुड्स वर्थ ₹30,000 टू जे ऑफ जापान. सो 15th October को ये जो एडवांस था, अभी उसके सामने हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं एंड एडवांस वॉज $10,000, एक्सपोर्ट इज $30,000 टू जे. ऑन विच डेट द रेट वॉज 46.25. नेक्स्ट, ऑन 28th December पेमेंट रिसीव फ्रॉम जे ऑफ जापान $20,000 एट एक्सचेंज ऑफ 46.25. 1st October को एडवांस आया था, 15 को हम लोग ने उसको एक्चुअल सेल्स किया एंड अब इसका बैलेंस पेमेंट 28th December आ रहा है. सो 28th December 12th अगेन आपको रिसीट आ रहा है $20,000 का फ्रॉम जे ऑफ जापान एंड द रेट इज 46.25. सो ये दोनों दिन का आपका सेल्स का और फिर रिसीट का रेट तो सेम आ रहा है. ऑन 2/1/13 एक्सपोर्टेड गुड्स टू एस ऑफ श्रीलंका 40,000. 2/1 मतलब इसके बाद आएगा 28th January के बाद, सॉरी 2/1 है सो 28th January के पहले डालना पड़ेगा. इट इज 2nd of January सो इसके बाद डाल देते हैं, एक काम करते हैं 2/1/13 क्या किया है, एक्सपोर्टेड गुड्स टू एस ऑफ श्रीलंका, तो एक्सपोर्टेड टू एस ऑफ श्रीलंका एंड इट इज वर्थ $40,000. द एक्सचेंज रेट इज ₹45.40. नेक्स्ट, ऑन 20th March 13 $20,000 रिसीव फ्रॉम एस ऑफ श्रीलंका. सो 20th March 2013 रिसीट आ रहा है, कितना रिसीट आया $20,000 का फ्रॉम एस एंड द रेट ऑन दैट डे इज 46 या 45.4 था और रिसीट आ रहा है 46.3 एंड बाकी का पैसा 20th May को आ रहा है. सो 20th May 13 रिसीट $20,000 फ्रॉम एस ऑफ श्रीलंका एंड उस दिन रेट है 48.80. गाइस अभी मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, सिर्फ आपका जो भी ट्रांजेक्शन्स है उसको सिर्फ डेट वाइज हम लोग पोस्ट करते जा रहे हैं. द रेट ऑफ एक्सचेंज ऑन 31st March 13 इज 45.60. सो इसके बीच में आ जाएगा मेरा ईयर एंडिंग 31st March 13 ईयर एंडिंग पे रेट कितना है 45.60. ओके, जिस दिन पे आप दो चीज़ें करते हो, एक तो जो आउटस्टैंडिंग बैलेंसेज है उसका वैल्यूएशन अगर वो मॉनिटरी आइटम्स है, क्योंकि यहाँ पे सब इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है, मतलब डेटर्स क्रेडिटर्स का जो आउटस्टैंडिंग होगा उसका वैल्यूएशन करोगे, बैलेंस FEF अकाउंट में डालोगे एंड जो FEF का बैलेंस होगा दैट यू ट्रांसफर टू PNL अकाउंट. आपको अकाउंटिंग कब से पूछा है, आपको पूछा था अकाउंट 1st April 12 से 31st March 13 तक बनाओ, मतलब 1/4/12 से लेके 31st March 13 तक का आपको अकाउंट बनाना है. सो ये पीछे के जो दो ट्रांजेक्शन्स है उसका आपको कोई इफेक्ट्स नहीं देना है बिकॉज सिर्फ 12/13 का अकाउंट पूछा है. गाइस ये समझ में आया? सो थोड़ा थोड़ा स्पेस छोड़ के टाइमलाइन बनाना, चाहे आपका वर्किंग नोट भले एक पेज का हो जाए या फिर आप ऐसे कर सकते हो, अगर आपको ऐसे नहीं जम रहा है तो आप वर्टिकल लिख सकते हो, इतने सारे डेट्स हैं ना, सो दो दो लाइन छोड़ के वर्टिकली डेट्स डालते जाओ और फिर वो डेट के सामने सामने इंस्टेड ऑफ चार्ट वर्टिकली डेट्स डालो और उसके सामने डिस्क्रिप्शन लिखते जाओ तो भी चलेगा, या फिर टाइमलाइन बना दो बड़ा सा और थोड़ा सा स्पेस छोड़ देना. अगर कहीं पे नहीं आया तो ऐसे एरो करके आगे पीछे आप एडजस्ट कर सकते हो. दिस इज जस्ट फॉर योर रेफरेंस. सो यहाँ से आपको ट्रांजेक्शन समझ में आए, ये समझ में आया?
So now we'll prepare the foreign exchange fluctuation account. जो अपना बनेगा डेट पर्टिकुलर रुपीज, डेट पर्टिकुलर रुपीज. तो अकाउंट में पोस्टिंग चालू करेंगे. दिस इज अवर क्वेश्चन नंबर, ये अपना क्वेश्चन नंबर था 15 इन द बुक्स ऑफ मेसर्स फेमा. नाउ आपको बनाना क्या है, यू जस्ट नीड टू प्रिपेयर एफईएफ अकाउंट. तो जहाँ पे एक्सचेंज डिफरेंसेस आया तो वो सिर्फ एक्सचेंज डिफरेंसेस आपको पोस्ट करना है लाइक द प्रीवियस क्वेश्चन. अगर लॉस हो रहा है तो डेबिट, अगर प्रॉफिट हो रहा है तो क्रेडिट. अगर क्रेडिटर्स को ज़्यादा पेमेंट किया तो लॉस, अगर क्रेडिटर्स को कम पेमेंट किया तो गेन. अगर डेटर्स से ज़्यादा पेमेंट आया तो गेन, एंड अगर डेटर्स से कम पेमेंट आया तो आपका लॉस. और लॉस गेन आपको यहाँ पे पोस्ट कर देना है, एंड लास्ट में जो भी एफईएफ का बैलेंस होगा दैट वी ट्रांसफर टू पीएनएल अकाउंट. सो स्टार्टिंग विद द ट्रांजेक्शन्स गाइज, अभी यहाँ पे आपको एक एक ट्रांजेक्शन का साथ साथ में डील करते जाना पड़ेगा. सबसे पहले 15th ऑफ अप्रैल को आप परचेज कर रहे हो, परचेज का तो कोई एंट्री नहीं आएगा, इसमें कोई ओपनिंग बैलेंसेस भी नहीं है. सो परचेज पे ओके, परचेज का एंट्री आएगा, इट इज परचेज टू सी ऑफ चाइना, बट उसका एफईएफ में कोई इफेक्ट नहीं आएगा. ओके, सो दिस इज जस्ट अ परचेज ट्रांजेक्शन. यहाँ पे कोई बेस रेट नहीं है जिससे आप कंपेयर करके गेन लॉस बुक करोगे. सो यहाँ पे कुछ नहीं. फिर आपने एक्सपोर्ट किया, एक्सपोर्ट का एंट्री क्या आ जाएगा, सी ऑफ कैनेडा अकाउंट डेबिट टू एक्सपोर्ट सेल्स अकाउंट. सो अगेन यहाँ पे कोई एक्सचेंज डिफरेंस नहीं आएगा. देन आपने पे किया, अभी देखो सी ऑफ चाइना से $5,000 खरीदा था एंड सी ऑफ चाइना को $5,000 पे किया है, मतलब यहाँ पे पेमेंट हुआ. रेट जब भी परचेज किया था तभी रेट था 48.6, बट जब भी आपने पेमेंट किया तभी रेट हो गया 48.90. सो आपका 0.30 से पेमेंट का रेट बढ़ गया है. अगर मैं परचेज के दिन पे पेमेंट करती तो आई वुड हैव पेड 48.6, बट अगर मैं 30th मई को पे कर रही हूँ जब भी एक्चुअल पेमेंट हो रहा है तभी तो बैंक से जा रहा है 48.9. सो यहाँ पे 0.30 का आपका डिफरेंस आ रहा है विच इज़ योर लॉस, क्योंकि आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हो. सो ये 0.30 का आपका लॉस एफईएफ में डेबिट हो जाएगा. सो पेमेंट कभी हो रहा है, 30th मई 2012, टू विल राइट द पार्टीज नेम, तो टू सी ऑफ चाइना अकाउंट. आपको ये कंट्रीज के नेम भी साथ में लिखने पड़ेंगे बिकॉज सी ऑफ कैनेडा भी है, तो सबका वो पूरा नाम ही लिखो, सी ऑफ चाइना अकाउंट. सो दिस इज हाउ मेनी डॉलर्स, $5,000 जिस पे 48.9 हम लोग पे कर रहे हैं विच इज रिकॉर्डेड एट 48.6. सो 0.3 का आपका गेन, सॉरी लॉस, क्योंकि एक्स्ट्रा पेमेंट हो रहा है. सो 48.9 माइनस 48.6 into 5000, so this comes to 1500. Guys, ये समझ में आया? So ये सी ऑफ चाइना का उसके सामने पेमेंट हो गया. आई कैन जस्ट डू द नंबरिंग, आप चाहो तो जस्ट फॉर योर रेफरेंस मैं इसको नंबर कर दूँ. तो यहाँ पे ये फर्स्ट ट्रांजेक्शन को ये फर्स्ट ट्रांजेक्शन के साथ हम लोग ने कंपेयर किया. ओके, नेक्स्ट एडवांस पेमेंट आया है एफ ऑफ फ्रांस से $1,000. अभी एफ ऑफ फ्रांस का पहले तो कोई ट्रांजेक्शन था नहीं, सो एडवांस आया तो सिंपली ये एंट्री आ जाएगा बैंक अकाउंट डेबिट टू एफ ऑफ फ्रांस अकाउंट. पैसा आ रहा है, कोई बेस रेट होगा तो हम लोग एक्सचेंज डिफरेंस देखते हैं, बट यहाँ पे तो सिर्फ एडवांस का एंट्री है. बट देन वो एडवांस के सामने हम लोग ने गुड्स इम्पोर्ट किया है. सो देखो एफ ऑफ फ्रांस को जो पेमेंट किया है, सॉरी पेमेंट आया नहीं है, हम लोग ने पेमेंट किया है, एडवांस पेमेंट किया है. सो जो हम लोग ने एडवांस पेमेंट किया है 1000 का, उसके सामने 10,000 का गुड्स परचेज हुआ. नाउ जब ये पेमेंट किया तभी रेट था 48.5, बट जब ये एक्चुअल परचेज हुआ तभी रेट हो गया 48. सो अगर मैं इसी दिन पेमेंट करती तो मुझे सिर्फ 48 रुपीज का डॉलर पे करना पड़ता, जो कि मैंने एडवांस के टाइम पे $1,000 पे 48.5 पे कर दिया, मतलब मैंने 0.5 एक्स्ट्रा पे कर दिया है ऑन दिस एडवांस पेमेंट. गाइज ये समझ रहा है, अगेन आई रिपीट, अगर मैं 20th जून को ये परचेज इम्पोर्ट का अगर उसी दिन पेमेंट करती तो मैं सिर्फ 48 पे करती उस दिन का रेट, बट क्योंकि इसका ये $10,000 का 1000 मैंने पहले ही पे कर दिया है ऑन 12th ऑफ जून, जो कि मैंने 48.5 पे रेट पे किया हुआ है. सो एडवांस पेमेंट किया बट हायर रेट पे किया, ज़्यादा पैसा गया, ज़्यादा गया तो दैट बिकम्स योर एक्सचेंज लॉस. सो ये 1000 का आपका एक्सचेंज $1,000 पे
0.5 का एक्सचेंज लॉस बुक होगा. सो यहाँ पे डेट, एडवांस की डेट नहीं, जिस दिन फिर आपका सेल्स सॉरी इम्पोर्ट ट्रांजेक्शन हुआ उस दिन. सो इम्पोर्ट हो रहा है 20th जून को, क्योंकि उस दिन समझेगा कि ओके ये मैंने 48.5 में पे कर दिया था, आज 48 का रेट हो गया है. सो टू, दिस इज टू एफ ऑफ फ्रांस. कितने डॉलर्स का एडवांस पेमेंट था? $1,000 विच वॉज पेड एट 48.5 बट परचेज रेट इज 48, सो 0.5, सो 0.5 इंटू 1000 दैट कम्स टू 500 का आपका लॉस हो गया. चलो नेक्स्ट. सो हम लोग ने ये सेकेंड इससे कोरिलेट किया है. फिर 28 जून को रिसीट आ रहा है गाइज, ये बीच का डेट भूलना मत. 28 जून को ये रिसीट आ रहा है, किससे आ रहा है? सी ऑफ कैनेडा से रिसीट आ रहा है. सो कैनेडा को एक्सपोर्ट किया था 120,000 डॉलर्स गुड्स का 47.35 पे. ये गुड्स भेजा है सामने, आपको पैसा कौन से रेट पे आ रहा है? 47.6. सो गाइज कंपेयर, सेल्स के दिन पे रेट था 47.35 बट एक्चुअली यू हैव रिसीव 47.6, ज़्यादा मिला ना. 47.35 पे सेल्स है बट हाथ में आ रहा है 47.6. सो यहाँ पे यू आर अर्निंग मोर, सो ये एक्स्ट्रा आपका गेन हो जाएगा. सो गेन है तो क्रेडिट में 28 जून 2012 बाई सी ऑफ कैनेडा अकाउंट, पूरे एक्सपोर्ट सेल्स पे नहीं, जितना रिसीट आया उस पे. सो आई हैव रिसीव $40,000 विच वॉज रिसीव्ड एट 47.6, ओरिजिनली रिकॉर्डेड एट 47.35. सो ये चेक करो, 47.6 माइनस 47.35 इंटू 40,000, सो 10,000 का आपका यहाँ पे गेन आ गया. सो जस्ट अपना जैसे नंबरिंग दे रही हूँ तो मैं यहाँ पे आपके रेफरेंस के लिए दिए, फर्स्ट था, ये सेकंड था, ये थर्ड था, ये थर्ड का रेफरेंस यहाँ पे था, इसके सामने इसका हम लोग ने रिसीट देखा है. गाइस समझ में आ रहा है? नेक्स्ट, 30th जून को पेमेंट करो, किसको पेमेंट कर रहे हो? फ्रांस को. फ्रांस से खरीदा है, इंपोर्ट है, खरीदा है 48 में, पे कर रहे हो 47.9, कम पैसा जा रहा है ना. देखो ये फ्रांस का एडवांस के टाइम पे आपने ज़्यादा दिया था तो अपना लॉस हो गया था, फिर सेटलमेंट के टाइम पे आप कम दे रहे हो, 48 के सामने 47.9.10 कम दे रहे हो. सो ये आपका गेन हो गया. सो दिस वुड बी माई ट्रांजेक्शन नंबर 4. सो कम दे रहे हो तो आपका गेन चला, गेन हो जाएगा 30th जून 12. एक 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 ट्रांजेक्शन का सोचो, पूरा एक साथ सोचोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे. इम्पोर्ट है, इम्पोर्ट रेट से ज़्यादा दिया है लॉस, इम्पोर्ट रेट से कम दिया है गेन. सो बाय एफ ऑफ फ्रेंड्स अकाउंट $9,000 का पेमेंट हो रहा था एंड 48 के सामने 47.48 का परचेज था तो 47.9 का एक्चुअल पेमेंट हुआ है. सो 48 माइनस 47.9.10 इंटू 9000, सो दैट कम्स टू 900. दिस इज माई फोर्थ ट्रांजेक्शन. समझ में आया गाइस? चलो नेक्स्ट. सो दिस इज डन 30th जून, ये सब डन. कमिंग टू सेकेंड, ये 10th ऑफ जुलाई, मशीनरी खरीदा, मशीनरी खरीदने का एंट्री, मशीनरी अकाउंट डेबिट टू पार्टी अकाउंट. सो मशीनरी टू जी ऑफ जर्मनी अकाउंट. जी ऑफ जर्मनी का पहले कोई ट्रांजेक्शन नहीं हुआ है, एडवांस वगैरह कुछ नहीं है, तो यहाँ पर तो कोई फॉरन एक्सचेंज डिफरेंस फ्लक्चुएशन नहीं होगा. बट जब आप उसको पे कर रहे हो, नाउ यूल हैव टू थिंक, जब खरीदा है मशीनरी तभी रेट था 46.8, पर जब आप एक्चुअल पेमेंट करने गए वो मशीनरी का, यू हैड टू पे 47.2 एक्स्ट्रा पे किया ना. देखो अगर उसी दिन पे कर देते थे तो आपको 46.8 पे करना पड़ता,
बट क्योंकि आप बाद में पे कर रहे हो, आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हो 47.2, सो दैट एक्स्ट्रा बिकम्स योर लॉस. पेमेंट ज़्यादा हो रहा है, रिसीव नहीं हो रहा है गाइस, पेमेंट ज़्यादा हो रहा है तो ज़्यादा पैसा गया तो लॉस. सो दिस विल कम ऑन द लॉस साइड, डेबिट साइड. रेट इज सॉरी डेट इज 28 जुलाई 2012. 10th जुलाई को तो सिर्फ परचेज का एंट्री, उस दिन नहीं जब भी पेमेंट एंटर हो रहा है उस दिन एफ ई एफ आएगा. तो 28 जुलाई को टू जी ऑफ जर्मनी अकाउंट $50,000 into 47.2 you are paying against the rate of 46.8 on date of transaction. So 47.2 minus 46.8, so 0.4 आ रहा है into 50,000. So this comes to 20,000. This I can term as transaction 5. I'll just give the reference. ये 5th का reference. Next. Receipt आ रहा है CEO of Canada से guys again. CEO of Canada को sales किया था 47.35 पे. Receipt आ रहा है only 47. ज़्यादा पैसा आ रहा है कि कम पैसा आ रहा है? Receipt है. ज़्यादा मिला कि कम मिला? कम मिला. So अगर कम पैसा मिला तो that becomes your loss. So again loss, this will be my reference 6. लॉस डेबिट साइड पे 28 अगस्त 12 टू सी ऑफ कैनेडा अकाउंट पेमेंट इज $80,000 ओरिजिनली रिकॉर्डेड एट 47.35 बट रिसीव्ड ओनली 47. सो दिस वॉज 47.35 minus 47 into 80,000. So this comes to 28,000. चलो यहाँ तक हुआ. Next, J of Japan से advance आ रहा है guys. J तो था नहीं पहले कहीं पे. So J of Japan से advance आया. Advance आने का entry advance received है. तो bank account debit to J of Japan account. Bank पे पैसा आया. ये advance payment का entry क्या हो जाता था? France to bank. हम लोग ने पे किया, ये एडवांस पेमेंट था, ये एडवांस रिसीव्ड है तो बैंक टू जे. फिर तभी उसका बाद में एक्सपोर्ट हो रहा है, मतलब सेल्स हो रहा है. अभी देखो सेल्स के दिन पे रेट क्या हो गया, 46.25. अगर उस दिन पैसा मिलता तो 46 एक्सपोर्ट है तो पैसा मिल रहा है 46.25 मिलता, बट एडवांस में यू हैव रिसीव्ड ओनली 46. यू हैव रिसीव्ड लोअर अमाउंट 46.25 के सामने, एडवांस में यू हैव रिसीव्ड ओनली 46. तो 0.25 सेल्स के दिन पे आपका कम मिल रहा है क्योंकि उसका पहले से पेमेंट मिल गया था. सो कम पैसा मिला तो दैट बिकम्स योर लॉस. 15th ऑफ अक्टूबर इस दिन का एंट्री नहीं आएगा क्योंकि इस दिन तो आपने को सिर्फ एडवांस मिला है. जिस दिन वो एडवांस आप सेल्स के सामने एडजस्ट करोगे, अगर अभी समझ लो कि मैं आपसे एडवांस ले रही हूँ फिर मैं आपको सेल्स कर रही हूँ, तो आपका जो एडवांस होगा वो आपके सेल्स के सामने एडजस्ट होगा. सो जिस दिन आपके एडवांस को आप सेल्स के सामने एडजस्ट कर रहे हो वहाँ पर एक्सचेंज डिफरेंस आ रहा है. That exchange difference यहाँ पे क्योंकि आपको कम पैसा मिला तो that becomes your loss. So this is 15th of October 2012 to J of Japan account. Advance कितना मिला था? $10,000. पूरा 30 का मत करना guys क्योंकि 30 में से 20 तो मिला ही नहीं अब तक. तो $10,000 पे सेल्स रेट पे मिल सकता था 46.25 बट एडवांस में मिला है सिर्फ 46. तो 0.25 कम मिला. सो 10,000 इंटू 0.25 दिस इज 2,500. ये मेरा ट्रांजैक्शन हो जाएगा 7th. सो रेफरेंस. उसके बाद जे का वापस बैलेंस अमाउंट पैसा मिल रहा है. देखो 28 दिसंबर को 30 में से 10 तो एडवांस मिल गया था, अभी 20 मिल रहा है. कंपेयर 46.25 के सामने यू आर रिसीविंग एग्जैक्टली 46.25. तो जितने पे सेल्स हुआ उतना पैसा मिल गया. इधर देर इज एनी गेन और लॉस? नो गेन नो लॉस. आप चाहो तो यहाँ पे लिख सकते हो नो गेन और लॉस क्योंकि सेल्स रेट एंड रिसीट रेट आर बोथ
सेम, ये दोनों रेट्स आपके सेम है गाइस। ये सारा मार्किंग्स मत करना जब भी आप सोल्यूशन एग्जाम में कर रहे हो, तो दिस इज जस्ट फॉर योर रेफरेंस। अभी जब भी आप बुक में ये सम्स कॉपी कर रहे हो तभी कर लेना, बिकॉज आपको ईजी हो जाएगा अंडरस्टैंडिंग के लिए। सो दीज टू आर सेम, सो देयर इज नो गेन लॉस। नाउ यू हैव एक्सपोर्टेड गुड्स $40,000 एस ऑफ श्रीलंका। एस ऑफ श्रीलंका पहले तो कुछ नहीं था, एडवांस वगैरह कुछ नहीं है। सो दिस इज द बेसिक ट्रांजेक्शन जहाँ पे एंट्री हो जाएगा सेल्स का एंट्री, डेटर्स टू सेल्स मतलब एस टू सेल्स अकाउंट। तो यहाँ पे तो कोई एक्सचेंज फ्लक्चुएशन कुछ नहीं आएगा। उसका नीचे देखो नेक्स्ट वापस आप परचेज करो के ऑफ कोरिया से। सो कोरिया से खरीदा तो एंट्री क्या हो जाएगा, परचेजेस टू के। ये था आपका एस टू सेल्स, ये है परचेज टू के, बट दोनों आपके फर्स्ट ट्रांजेक्शन है तो अब तक कोई बेस रेट नहीं है जिससे कंपेयर करके आप गेन लॉस बुक करोगे। बट नाउ यू हैव रिसीव $20,000 फ्रॉम एस। एस को सेल्स कितने में किया, 45.40। उससे पैसा कितना आया, 46.30। सेल्स से रिसीट का रेट ज़्यादा है, रिसीव ज़्यादा मिल रहा है मतलब गेन के लॉस, पैसा ज़्यादा मिला तो गेन। सो 20th मार्च गेन मतलब क्रेडिट हो जाएगा 20th मार्च 2013 बाय एस ऑफ श्रीलंका। हाथ में कितना मिला है, $20,000 पूरा, 40 का नहीं क्योंकि अभी तक $40,000 पूरा पेमेंट नहीं आया है। $20,000 रिसीव्ड एट 46.3, रिकॉर्डेड एट 45.4। सो 46.3 माइनस 45.4, सो 0.9 ज़्यादा मिल रहा है इन टू 20,000, सो दिस कम्स टू 18,000। दिस वुड बी माई ट्रांजेक्शन नंबर 8। सो रेफरेंस 8 और ये 8। एंड गाइज उसके बाद तो आपका ईयर एंड आ गया वैल्यूएशन। ओके नाउ दीज टू ट्रांजेक्शन वी आर नॉट गोइंग टू रिकॉर्ड बिकॉज 31st मार्च 13 तक एंट्री करना है, बट नाउ वैल्यूएशन इज इम्पॉर्टेंट। इस दिन पे आपका कौन सा आउटस्टैंडिंग है, सो यू हैव आउटस्टैंडिंग ऑफ के $15,000 एंड आउटस्टैंडिंग ऑफ एस $20,000। सो ये दोनों का वैल्यूएशन करोगे एट 45.6। पहले के का करते हैं, के वॉज ओरिजिनली रिकॉर्डेड एट 47.3। इतना परचेज था तो इतना मुझे पे करना था, कितना पे करना था 47.3। ईयर एंड पे उसका वैल्यू 45.6 हो रहा है, मतलब नाउ आई विल हैव टू मेक पेमेंट एट द लोअर अमाउंट। परचेज के दिन पे रेट था 47.3, बट ईयर एंड पे वो रेट हो गया 45.6, मतलब मुझे अपने क्रेडिटर्स को कम करना है, और अगर क्रेडिटर्स को कम करना है तो मेरा फायदा हो जाएगा। एंट्री वुड बी क्रेडिटर्स अकाउंट डेबिट, क्रेडिटर्स को कम करने के लिए डेबिट टू FEF अकाउंट। सो यहाँ पे आपका फॉरेन एक्सचेंज गेन बुक हो जाएगा। सो 31st मार्च 13 ये जो आपका के ऑफ कोरिया है उसका आउटस्टैंडिंग पूरा 15,000 आउटस्टैंडिंग है, वैल्यूड एट 45.60। सो बाय के ऑफ कोरिया अकाउंट एंटायर $15,000 इज आउटस्टैंडिंग, तो आउटस्टैंडिंग क्रेडिटर्स इन टू रिकॉर्डेड एट 47.3, बट नाउ वुड बी वैल्यूड एट 45.6, बैलेंस इज एक्स्ट्रा गेन, उतना मुझे कम पे करना पड़ेगा क्योंकि इम्पोर्ट था। सो 47.3 माइनस 45.6 इंटू 1.7 आ रहा है इंटू 15,000, सो दैट कम्स टू 25,500। ये बराबर आ गया आपका गेन। नेक्स्ट लास्ट ये एस ऑफ श्रीलंका का वैल्यूएशन देखना है। देखो एस ऑफ श्रीलंका का कैसे था, 40,000 का आपने सेल्स किया था जिसमें से 20,000 का रिसीट आ चुका है, सो वो तो खत्म हो गया। 20,000 अभी भी आउटस्टैंडिंग है। नाउ एस ऑफ श्रीलंका को आपने सेल्स किया है, सो दिस इज योर डेटर्स, डेटर्स का 20,000 इज आउटस्टैंडिंग मॉनिटरी आइटम। क्रेडिटर इज ऑल्सो मॉनिटरी, डेटर इज ऑल्सो मॉनिटरी टू बी वैल्यूड एट क्लोजिंग रेट विच इज 45.6। नाउ डेटर्स ओरिजिनली रिकॉर्डेड एट 45.4, मतलब मुझे 45.4 पर डॉलर मिलने वाला है, बट अभी ईयर एंड पे उसका रेट क्या हो गया 45.6, मतलब अभी मुझे पर डॉलर ज़्यादा मिलेगा
क्योंकि मेरी रेट हैज़ इंक्रीज 45.4 से 45.6, तो 0.2 ज़्यादा मिलेगा, डेटर से ज़्यादा मिलेगा तो गेन, गेन कम्स ऑन द क्रेडिट साइड. सो अगेन यहाँ पे भी गेन हो रहा है. सो फ़ायदा क्या हुआ, क्रेडिटर्स को कम हो रहा है तो गेन हो गया, एंड डेटर से ज़्यादा पैसा मिल रहा है तो भी गेन हो गया. सो बाय एस ऑफ श्रीलंका अकाउंट रिमेनिंग आउटस्टैंडिंग अमाउंट पे करने का, पूरे सेल्स पे नहीं क्योंकि सेल्स में से कुछ पैसा पहले भी आ चुका है. सो 20,000 इज आउटस्टैंडिंग, ओरिजिनली 45.4 था पर अभी 45.6 मिलेगा. सो 45.6 माइनस 45.4 एक्स्ट्रा मिल रहा है 0.2. सो 45.6 माइनस 45.4 इनटू 20,000, सो दिस कम्स टू 4,000. ओके वी हैवन गिव द रेफरेंस, दिस वुड बी 9th. तो ये 9th कैसे हो रहा है, ये के ऑफ कोरिया एंड उसका वैल्यूएशन 9th पे, और ये एस ऑफ श्रीलंका अगर उसको मैं 10 दे रही हूँ तो इसका और एक यहाँ पे 10 हो जाएगा एस ऑफ श्रीलंका और वैल्यूएशन की देन पे 10. दैट ऑल्सो रिलेट्स विद द आउटस्टैंडिंग अमाउंट्स. ओके सो येस वी आर डन. लास्ट में आपको क्या करना है, ट्रांसफर. ट्रांसफर जो भी एफ ई एफ का बैलेंस होगा दैट वी ट्रांसफर टू पी एन एल. सो चलो चेक करो वेदर द क्रेडिट साइड इज मोर और डेबिट साइड. दिस नॉर्मल बैलेंसिंग गाइस, आई फील क्रेडिट इज मोर. चलो चेक करते हैं. सो इट इज 10,000 प्लस 900 प्लस 18 प्लस 25,500 प्लस 4,000. सो दिस इज कमिंग टू 58,400. पहले माइनस करके देख लो, माइनस 1,500 माइनस 500 माइनस 20,000 माइनस 28 माइनस 2,500. यस 5,900 आपका आ रहा है. सो इन दिस ईयर दैट इज ईयर 2012-13 नेट फॉरेन एक्सचेंज फ्लक्चुएशन गेन ऑफ 5,900 विल बी ट्रांसफर टू, लास्ट में कहाँ पे ट्रांसफर करते हो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट 31 मार्च 2013. एंड ये नेट गेन आपका ट्रांसफर हो गया पी एन एल में, दैट इज योर बैलेंसिंग फिगर. गाइस ये समझ में आया. सो दिस वर्ड आर बिट डिफरेंट, सम प्रीवियस सेशंस में हम लोग ने लेजर के सम किए थे बट वो दोनों सम बहुत ईजी थे. यहाँ पे एक्चुअली कुछ टफ नहीं है, सिर्फ आप एक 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 पार्टी को रिलेट करते जाना. अगर आप पूरा सम एक साथ देखते हो तो ऐसा होगा कि यार जाने दो ये सम करना ही नहीं है, बट इफ़ यू ब्रेक द सम देन इट बिकम्स वेरी सिंपल टू सॉल्व दिस सम. ब्रेक करो, पहले टाइमलाइन पे डेट्स डाल दो, ट्रांजेक्शन डाल दो, फिर पार्टी के नाम वाइज मैच करते जाओ कि ज़्यादा पैसा हो रहा है, कम पैसा हो रहा है, गेन हो रहा है, लॉस हो रहा है, इफेक्ट डालते जाओ. फॉर योर रेफरेंस आई हैव गिवन द रेफरेंसेज ऑल्सो ओवर हियर, 1 to 10 का आपको रेफरेंसेज दिया हुआ है. अगर इससे आपको एफ ई एफ जर्नल एंट्रीज आता तो वो भी बहुत ईजी होता था, दैट वी हैव डन इन द प्रीवियस सेशन. गाइस अंडरस्टूड दिस, सो चलो ये कॉपी कर लो. So guys understood this question, so we wind up our session over here. We are left with two more sums, one is for fixed assets purchase and for that we have taken the loan, another is loan taken and on that calculation of interest and outstanding interest. That two sums are also important. So I hope you understood this sum. See you in the next session.